कुछ टेक्निकल इशू के कारण इस वीडियो के कुछ क्लिप्स मिसिंग है, उसके लिए सॉरी और एंजॉय द वीडियो। तो हेलो तो हेलो नमस्कार नमस्कार हेलो नमस्कार पीपल। आज हम आए हैं जहांगीराबाद, आप देख सकते हो। तो आज हम आरती 125 का काम करवाने आए हैं। इसमें थोड़ा ताकत तो ले गया है और बाकी तो आप देख सकते हो ये मेरी कुछ की है, अभी नहीं ली है, अभी 1 मंथ हुआ है। बाकी आप देख सकते हो ये बाइक दिख तो रहा, ये बता रहा है ये साकब में थोड़ा काम आ गया है। दबाना थोड़ा, बहुत जल्दी दब रहा है। 4 जने, ये 3 4 जने लोग बिठा के घूमता है ये आदमी, देख सकते हो आप इसकी। बाकी आप मुझे जानते होंगे। चलो हो गया। जैसा कि आप देख सकते हो गाड़ी के पार्ट्स को खोलने का काम चालू हो गया है और बहुत जल्द इसके सॉकेट को बाहर निकालेंगे और इसमें कुछ जो भी खराबी होगी वो ठीक करवाएंगे, जो ये हमारे विनाश भैया काम करेंगे। तो बनी रहिए आप वीडियो में और वीडियो को एंजॉय करिए। ये भैया ने निकाल दिया, भैया ने खोल के निकाल दिया। सड़क भारी लागे यार है। हाँ ये इधर कहीं से निकल रहा था। ठीक है दे दे, कड़क भारी है यार ये। लो बिना साकब की कैसी लग रही है। वीडियो के क्लिप्स मिसिंग होने का कारण ये है कि जब मैंने पहला वीडियो है ना रिकॉर्ड करना चालू किया था तो वो वीडियो टाइम लैप्स में रिकॉर्ड किया था और उसके बाद मैंने सेटिंग नहीं करी कैमरे के अंदर, और जो बाकी के सारे वीडियो मैंने कैमरे से रिकॉर्ड करे, तो सारे के सारे वीडियो है ना टाइम लैप्स में रिकॉर्ड हुए। और फिर उसी के साथ मैं है ना धनराज के फ़ोन से भी रिकॉर्ड कर रहा था, तो जो वीडियो अभी मैं डालूँगा वो धनराज के फ़ोन के कुछ ही वीडियो है। तो वीडियो मिसिंग होने के लिए सॉरी, और आई होप आपने वीडियो एंजॉय किया हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन भी ऑन कर लेना।